सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सुभाष को बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंचे। दोस्तों वेलकम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल सुभाष। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को काइनेमास्टर खोलना होगा। दोस्तों काइनेमास्टर खोलने के बाद देखिए दोस्तों 16.9 एसयू ले लेंगे दोस्तों। इसके बाद ब्लैक स्क्रीन चूज करेंगे दोस्तों। उसके बाद हम 11 सेकंड के ले लेंगे दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों मेरा शयरी ऐप है दोस्तों, शयरी ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा दोस्तों। वहाँ से कॉपी कर लीजिएगा दोस्तों, जैसे कि अभी कॉपी कर रहे दोस्तों। बहुत सारे शयरी ले सकते दोस्तों, जो भी ले लीजिए दोस्तों। सबसे पहले देखें दोस्तों इससे ले लेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों ये ले लीजिए दोस्तों। दोस्तों की दिल्ली में दुश्मनों की खोपड़ी में रहना तो आदत होगी हमारी। तो देखिए दोस्तों ये ले लीजिए दोस्तों। उसके बाद हम चलते दोस्तों यहाँ पे दोस्तों टेस्ट पे करना पड़ेगा। यहाँ पे हम उसको टेस्ट करेंगे दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों थोड़ा बड़ा करेंगे ताकि आपको पढ़ने में, जिससे में रिकॉर्डिंग करेंगे उसमें पढ़ने अच्छा रहेगा दोस्तों। इसके बाद टेक्स्ट को पूरा ले लीजिए दोस्तों 11 सेकंड। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टॉप है दोस्तों, सॉरी दोस्तों स्टार्ट है दोस्तों। स्टार्ट पर क्लिक कीजिएगा दोस्तों। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद अपना रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लीजिएगा दोस्तों, जैसे कि हम कर लिए दोस्तों। देखिए दोस्तों सब उसके बाद करना चाहिए दोस्तों। उसके बाद हम म्यूजिक ले लेंगे दोस्तों, जैसे कि हम ले रहे थे दोस्तों। हमारा वीडियो फाइल में दोस्तों म्यूजिक कुछ है दोस्तों, इसमें डाउनलोड करके रखें दोस्तों। इसको इतना है दोस्तों, उसको काट लेंगे दोस्तों। उसके पहले हम इसका साउंड है दोस्तों 2 या 3 में करके रख देंगे दोस्तों। उसके बाद है दोस्तों काइनेमास्टर जो अभी रिकॉर्डिंग की दोस्तों, उसको जाके शुरू कर देना दोस्तों, फिर एनेबल कर देना दोस्तों ऑटो एनेबल। उसके बाद हम चलते हैं रिवर्स में दोस्तों। उसमें जाने के बाद स्टूडियो कर देंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों के दिलों में और दुश्मनों की खोपड़ी में रहना तो आदत हो गई हमारी। देख सकते हैं दोस्तों कितना बेहतर लग रहा है दोस्तों। उसके बाद हम दूसरा आवाज में दिखा देंगे दोस्तों, सुना के दोस्तों के दिलों में और दुश्मनों की खोपड़ी में रहना तो आदत हो गई हमारी। देख सकते हैं दोस्तों कितना बेहतर लग रहा है दोस्तों। दोस्तों के दिलों में और दुश्मनों की खोपड़ी में रहना तो आदत हो गई हमारी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और खुद से बनाइएगा दोस्तों। अगर आप चाहते हैं कि आप वीडियो के साथ बनाएंगे दोस्तों तो आप कोई ऐप एप्लीकेशन है दोस्तों, सुनिए दोस्तों। यहाँ दोस्तों वीडियो का है दोस्तों जो लिंक है दोस्तों, लिंक दे देंगे दोस्तों, जिसका नाम है ओपन कैमरा दोस्तों। आप वहाँ से बेहतरीन वीडियो रिकॉर्डिंग होता है दोस्तों। चलते दोस्तों वीडियो दोस्तों तो पहले ट्राई दोस्तों, उसको सेव कर लेंगे दोस्तों, देख सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों।